ऐसे मत देख पगली, प्यार हो जाएगा। वो कहते हैं ना, किसी चीज को दिल से चाहो। मैं भी बचपन से एक बेस्ट फ्रेंड चाहता था और मुझे सुखानी मिल गई। हम दोनों दिन भर साथ रहते हैं। मैं जहाँ रहती हूँ ये वही रहता है, क्लिंगी। हम दोनों एक साथ चिल करते हैं। हम खाना भी साथ साथ खाते हैं। साथ साथ? हाँ, ये मेरा खाना भी खा जाता है। क्लिंगी है बट केयरिंग भी है।